हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सभी एसी टेक्नीशियन भाई से मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये देखिए न्यूट्रल फेस अर्थ, ये ए और बी ये कौन सा है? ये देखिए, ये वहाँ छोटा एक जैक लगा हुआ है, जो ये वाला वायर है ना, ए और बी छोटा जैक लगा हुआ है। तो आप कमेंट में करके बताइए इसका क्या काम है और ये क्यों लगाया गया है। ठीक है, जनरल टेक का एसी है, आप ये बताइए क्यों लगाया गया है। ओके।